हाँ हाँ जी, कौन खाएगा? खाने के नाम पे फिर से नींद आने लगी। अच्छा, नींद आ रही, मेरे को जल्दी दे दो। मेरे लार निकल रही है, मुझे नींद आ रही है, मेरे को जल्दी दे दो। ये कौन खाएगा? कौन खाएगा ये? बहुत ही नींद आ रही है। लिली खाएगी? लिली खाएगी? एलिस खाएगी? ओ, एलिस खाएगी। देखो देखो देखो, बता रही है, एलिस खाएगी, लिली नहीं खाएगी। ये लिली खाएगी? लिली खाएगी? एलिस खाएगी लगता है। एलिस नहीं, नहीं लगता लिली खा। आधा तोड़ो। लिली तुम्हारे मुंह में बाद में दूंगी, क्योंकि तुम आधा नहीं तोड़ती हो।